नवरात्रि के लिए कंजक गिफ्ट आइटम फ्रॉम फ्लिपकार्ट। ये स्टेशनरी वर्जन होने वाला है। जितने भी प्रोडक्ट इसमें होंगे वो स्टेशनरी रिलेटेड होंगे। ये पैक ऑफ 12 में आता है। इसमें आपको 2 पेंसिल्स, 1 स्केल, 1 इरेजर एंड शार्पनर मिलता है। इसमें आपको 3 अलग अलग डिजाइन मिलते हैं। नेक्स्ट है पैक ऑफ 5 के स्केच बॉक्स। इसमें आपको 12 कलर के स्केच पेन्स मिलते हैं और स्केच पेन की क्वालिटी काफी अच्छी है, मैंने यूज करके भी दिखाया है और ये कार्टून कैरेक्टर बड़ा प्यारा लगता है। नेक्स्ट है 12 पीस यूनिकॉर्न गिफ्ट सेट। इसमें आपको मिलते हैं 2 पेन, 4 रिफिल एंड 1 बुकमार्क। इनकी क्वालिटी काफी अच्छी है। फोर्थ प्रोडक्ट है ये 12 पीस स्क्रैच पेपर ड्राइंग बुक। इसमें बच्चे अलग अलग टाइप की ड्राइंग कर सकते हैं। इसको यूज करने से उनकी क्रिएटिविटी इंक्रीज होगी, ड्राइंग एबिलिटी एनहांस होगी, इमेजिनेशन एंड राइटिंग स्किल्स भी इंप्रूव होंगी। इसमें आपको ब्राइट कलर्स मिलते हैं, इजी टू क्लीन एंड नॉन टॉक्सिक है। लास्ट है पैक ऑफ 6 यूनिकॉर्न थीम स्टेशनरी गिफ्ट सेट। अगर किसी का भी लिंक चाहिए तो कमेंट कर देना।